हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हो आप सब लोग? आई होप बढ़िया होंगे यार। और जैसा कि अभी बहुत टाइम हो गया था यार, वीडियो अपलोड नहीं हो पा रही है और वीडियो बना भी नहीं पा रहा था। आज बारिश हो चुकी है और फिर से अभी भी हो रही है, उसके बाद भी मैं रेस्ट लेकर फिर बना रहा हूँ भाई। ठीक है, मतलब ज़रूरी था ये चीज़ का। कुछ मुझे गाड़ी में भी यानी कि एवरेज प्रॉब्लम जा रहा था, पिकअप भी थोड़ा सा कम हो गया, अगर पता नहीं क्या हो गया है। मुझे कुछ इशू लग रहा है, या तो फिर FI का इशू लग रहा है। और मे भी यार मुझे ये डर है क्लच प्लेट का ना हो बस, क्योंकि ये क्या चल रहा था वैसे। यार छोड़ो, ध्यान नहीं देना चाहिए, माइंड नहीं करो। हाँ, मैं ये बता रहा था यार कि क्लच प्लेट का भी भाई हो सकता है, क्योंकि बोलते हैं ना जब ऐसे नहीं देती है। तो गाइस, हमको अभी कुछ पता चला है कि मतलब यानी कि जो मैंने प्रॉब्लम बताई, तो उन लोग बोल रहे हैं यार जब सर्विसिंग में डालोगे तब मतलब करवाना ये सब चीज़ें। तो मुझे सर्विसिंग का कुछ मतलब अभी समझ में तो नहीं आ रहा ना यार। सर्विसिंग में क्या करवा लूँ भाई? अभी ऑयल चेंज हुआ था कुछ टाइम पहले, है ना, एक्सीडेंट के पहले मेरा ऑयल चेंज हुआ। फिर उसके बाद इसमें एयर फ़िल्टर भी डाला मैंने। हाँ, और एयर फ़िल्टर के बाद ऑयल फ़िल्टर, सब सारा कुछ मतलब उस टाइम करा ही था मैंने। तो अब इसके अलावा मैं वैसे भी अभी क्या सर्विस ले लूँ यार? अब जो भी मुझे प्रॉब्लम होगी उसके लिए मुझे गाड़ी ही छोड़नी पड़ेगी। तो ये सब चीज़ तो इन लोगों के भाई रहते, ये सर्विस सेंटर वालों के, इन लोगों के पास गाड़ियाँ छोड़ो और फिर उसके बाद इनकी भाई सुनते रहो, जो ये बोलते जाओ वो करवाते जाओ। मतलब ये सीधा शुद्ध में ये है कि खर्चे बढ़ाते रहो। आप हमारे पास छोड़ो, हम आपका खर्चा बढ़ाएंगे, मतलब इनका कहना ये है। तो भाई सीधी सी बात है, इतना तो मैं अभी नहीं करने वाला, क्योंकि ये जब कुछ मुझे लग ही नहीं रहा ये सारी चीज़ पे। मैं सोच रहा हूँ यार, मुझे पता है कि बाहर वगैरह ये सब चेक कराना बेकार है, मतलब नहीं कराना चाहिए इन सब चीज़ों को। पर फिर भी मैं ये सोचा हूँ कि अभी छोड़ो, अभी जैसा भी है देखते हैं थोड़ा सा, यानी कि एक बार भाई अपने भाई के पास चेक कराऊँगा, जो मेरे एक भाई हैं, है ना, उनसे मैं चेक करा के देखूँगा वो क्या बोलते हैं। उसके बाद मैं डिसाइड करने वाला हूँ कि अब मुझे क्या करना है। तो अभी हम आए हैं कुछ इंस्टॉल करवाने। ओ भाई बड़ा, तो अभी हम आए हैं इंस्टॉलेशन कराने एक चीज़ का। तो देखते हैं क्या। गाइस पता नहीं क्या है यार, मेरे काम क्यों नहीं हो पाते कुछ इतना, मतलब यानी कि यार यहाँ पे भाई साहब ने इस तरह का रेट बताया मुझे इंस्टॉलिंग का सिर्फ, जो मतलब कोई इतना वो नहीं था। उसके बाद इतना ज़्यादा इंस्टॉलिंग का रेट बताया उसने भाई। मतलब नहीं, जो चीज़ सही नहीं लगती तो अपन खुद नहीं सोचते यार अपन करवाएं, और फिर दूसरों को सजेस्ट कर दें नहीं भाई इधर आके कर ले, ये कर ले, बेवकूफ़ बन जा। ऐसा कुछ नहीं यार, पर मुझे सही नहीं लगा इसलिए मैंने नहीं करवाया। तो अब वो मेरा फिर से रह गया है अभी। अब मैं ये देख रहा हूँ भाई, जो मेरे वो भैया हैं उन्हीं के पास जाएंगे, बढ़िया उन्हीं से बोलते हैं, वही इंस्टॉल करेंगे। वो बढ़िया रहेगा ना, ज़्यादा अपन क्या इधर उधर भटकेंगे, उससे अच्छा भाई एक ही के पास जाओ। अब वो जिनके पास उनने भेज दिया था उनने ज़्यादा ही चार्ज बता दिया। समझ जाओ जितना अपने हिसाब से आप सोच सकते हो, सिर्फ इंस्टॉलिंग का जिस हिसाब से आप सोच सकते हो उस तरह का उनने भाई प्राइस बताया था। कोई सेंस नहीं है मेरे लिए, इसलिए मैं वापस आ गया वहाँ से। तो अभी अब जाते हैं वो भैया के पास और फिर वहीं पे मिलते हैं। क्या इंस्टॉल करा रहे थे वो आपको अभी तो नहीं पता चला होगा, मैं आपको वहीं पे दिखाता हूँ क्या इंस्टॉल हो रहा है। मतलब ये चीज़ बता दी तो इनमें से दो चीज़ है, दो में से एक ही चीज़ इंस्टॉल होगी, दोनों नहीं कराएंगे, दोनों अजीब लगता है ना। तो अभी चलते हैं वहीं भैया के पास, फिर वहाँ पे देखते हैं, तो हम आपको मिलते हैं वहीं पे। तो गाइस ये है जो मैंने आपको बताया था लगवाने वाला हूँ। तो ये अभी इंस्टॉलेशन चालू है। ये हमारे भैया हैं, जिनको भी कुछ भी काम लगे भाई, कोई भी गाड़ी लेके आओ, बढ़िया एक नंबर सर्विस होगी। और उसके बाद कुछ भी कंप्लेन है भैया ऐसे ही करके देंगे, क्योंकि भैया के पास से कराई है ना, इसलिए। वैसे आपको कोई इशू नहीं आने वाला है भाई इनके पास से कुछ भी कराने के बाद। भैया पास वॉशिंग भी हो जाएगी, पूरी सर्विस हो जाएगी गाड़ी। ये आप देख सकते हो भाई, यहाँ पे इनका ये नाम
नंबर लिख लो, फ़ोन करो, लेके आओ गाड़ी, बढ़िया मज़ा आ जाएगा यार कराने में भी। तो ये एक इंस्टॉल हो चुका है अभी, और पूरा देखते हैं जो हो रहा है। तो गाइस अपनी गाड़ी हो चुकी है तैयार, और अब गाड़ी बताओ कैसी लग रही है। ये अपने लगे हैं हैंडल बार मिरर, कैसे लग रहे हैं यार ये फ्रंट से, है ना। और गाड़ी भी वॉश करा लिए थे, मतलब यानी कि वैसे तो बारिश हो रही थी उसके बाद भी करा लिए चेन एन से, मतलब जो थोड़ा बहुत साउंड भी लग रहा था तो वो भी क्लीन करवाई है। और अभी अब गाड़ी हो चुकी है कंप्लीट, और अब चलते हैं इसको चला के देखते हैं भाई। अभी तो कीचड़ में मतलब थोड़ा सा हो लग रहा था, और अब इसका ये भी हो चुका, मीटर भी सही हो गया है ना। तो अब इसको हम चला के देखते हैं, ये दिख रहा है बढ़िया हो गया ना। अब हम चलते हैं, और गाड़ी कैसी लग रही है बताना यार कमेंट में, साउंड कैसा लग रहा है गाइस। बढ़िया है, ये सही है ना। ओ भाई अभी तो खूब कीचड़ हो रखा है गाइस, पानी रुकने का नाम नहीं ले रहा है, तब भी बढ़िया है ना। और अभी हैंडल भी जो मैं बताया था ढीला लग रहा था मुझे, तो उसको भी मैंने टाइट करवाया है। अभी तो ठीक है, अभी सही लग रहा है मुझे, कोई इशू नहीं आ रहा है इतना। और अब आपको मिलते हैं नेक्स्ट राइड पे। आज का ये जो कुछ इश्यूज़ जो थे मैंने वो क्लियर करवा लिए। ये हैंडल बार मिरर कैसे लग रहे हैं ये भी आप देख के बताओ मुझे, है ना। बढ़िया लग रहा है ना। तो और जो जो नए हो इस चैनल में वो सब्सक्राइब ज़रूर करना यार, और लाइक ज़रूर करके बताना कि कैसी लगी वीडियो। और फिर उसके बाद मिलते हैं हम आप लोग को नेक्स्ट वीडियो पे, नेक्स्ट राइड, और लाइक ज़रूर करना। ओके बाय।